But who will implement it at country level? Basically, and, we feel that crime-free Bharat should do, because your government is too busy to do it. They are having no inclination and energy to do it. They can make policy. They can announce it in a big way. There could be program to be fooled, but they will be having no intention. And that government machinery, which is born for rent-seeking behavior, would not be really right instrument to do it. So it has to come out with the, I very strongly feel, why we should expect from others. If we can see, we can dream, we can make technology, we can create whole ecosystem, why we should not do it our level? Let's join all stakeholders should come together, and we created the pathways to make it happen. So, So whether the Maithili can reach out to all farmers, whether the Maithili can reach out to nurseries and cow breeding center and for the infrastructure for the gosala across the country, whether he would be in position to take care of the beekeeping at that scale, whether he would be in position to dig trenches in over the whole country in all fields all around. So when we will be going for the vertical cropping, we will be requiring a lot of specialized machinery which may not be in existence. So we have to think of making them. We have to be in a direct dialogue with the even agro industries. And probably we have to scan national and international things which are available, and how they should be modified to serve our purpose. Because we can have the multi-storied building. What is the problem in having multi crops, vertical crops, say multi-layered cropping? It is perfectly doable. किसी ने सोचा नहीं है, करने का तरीका नहीं निकाला, इसलिए नहीं हो रहा, राइट? सो जस्ट अ मिनट. सो देयर वुड बी इन ऑल फील्ड देयर शुड बी ए क्राइम फ्री भारत बिजनेस डेवलपमेंट वॉलंटियर सिस्टम, राइट? सो फॉर एवरी फील्ड देयर विल बी नेशनल प्रेसिडेंट, देन देयर विल बी स्टेट प्रेसिडेंट, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, एंड देन देयर विल बी द वॉलंटियर्स एट द ग्राउंड लेवल. And they will be having a scheme that include, say, as per the size of the, joint venture, they will get 3,000, 5,000 or 10,000 rupees for each joint venture, right? As we will get the same, similarly, the back-end engine will be creating the joint venture. Because the joint venture means whatever we are saying, promising, that is the part of a legal document, right? And if you need to capture certain details about the farmers, about the land, or whatever, I mean, depending upon if it is agriculture or it is a sampling. So those details will be captured, and within no time, you have that joint venture document would be created. It should be digitally signed. And there will be very strong motivation for the volunteers to do that. Because, say, if you are doing, say, with the, say, biggest party, or say average party, say 5,000 rupees, right? Let's say that they are in position to do 10. In beginning, probably you have to make many round, probably you may be, because people will be with a very negative kind of the experience. They will be finding it difficult to believe. वो कहते हैं दूध को कजला छाछ को के पीता है. Right? So, in beginning, things may be little difficult, but as the people will start believing it, we can create the brochures, we can create the 3D animation to show them how exactly things will work, how it will look like, so that they need not to really stress their imagination. If there's a quality, you have a grading through the IoT devices, how that will be working, it could be shown. For the first time, we will be capturing the personal identity of the farmer, identity of the your farmland. So he may be having that five lands. So there will be five different, I mean, the person can even say that I want this but certain things from, say, Mr. Agrawal, his farmhouse number one. Right?
So the quality grading will go there. The farmer's detail would be there. Farmer land detail would be there. And there may be the public reviews. So public reviews would be there. And then it will be converted into QR code and it would be rest tagged on the stack itself. So the first time we would be in position to trace farmer his quality. And we would be in position to differentiate product, and he can get, depending upon his quality, between 2 MSP to 3 MSP. So 1 MSP will be going to his profit account, and whatever on the top will be remaining, that will go in cost account. And then a lot of things would be converted into the farmer producer organization, CFB farmer producer organization. So attempt will be made that things should not be sold raw. There should be value addition. Say if the multigrain atta with the longevity, you have medicines maybe adding atta for summer, atta for this, atta for BP, and atta for kidney. So I mean, probably there could be so much differentiation and specialization that the value addition will be very, very high. And the farmers will be getting from n number of them. They will be getting from the farm produce, they will be getting from cow, they will be getting from cow dung, they will be getting from beekeeping, they will be getting from the aquaculture, and they will be getting from FPOs also. And the whole thing will be coming to them after settling the cost. So 1 MSP, they will be in any case will be getting free from cost. 50% cost is coming today. Since the all cost is going into the cost settling account, their income will immediately rise by 5 times. The fair sale of profit. And see at present how the everybody else will be benefited. At present, we are getting the poisonous thing. Then we will be getting Amritul things. Correct. Abhi hum keh rahe hain ki 5 saal mein hamari 99% will be, population will be suffering from cancer or cancer related affairs. Then probably the things will be absolutely different. Cancer may disappear because cancer is not caused by any virus or bacteria. It is atrocity which we are committing on ourselves. So cell, your cell is refusing to recognize your cell. It is treating it as a foreign body and killing it. Then it is autonomous disease. If it is becoming benign to malign, and it is growing out of control, no control on its cell, then it is cancer, right? When the causative things will disappear, cancer and autonomous disease is bound to disappear. And the longevity and these medicines, which will be ingrained in your diet and everything, that will be increasing your longevity with then agro this CFB IUS model with yoga, pranayam, your medical checkup, your checkup of the bath, pitta, and cough, and some rural volunteer. He will be making use of the technology, and if required, the best doctors giving advice. And let the integrated pathy should be at the service of society. Because allopathy should not be allowed to further abuse the whole system. It can do wherever the emergency requirement is compelling us to do. But the other pathy put together can do a greater service to the humanity. And from treatment, we have to go for the another positive dimension that is the longevity. आपने देखा होगा केरला में वो एक लाल रंग का पानी पी सकते हैं, that is medicated. उसमें 8 जड़ी-बूटियां रहती हैं, and that is the culture of the Kerala, and even in hotel that the medicated water is served. That should be done everywhere. So your health status will go up. Sir Agarwal, how? Yeah, I got your point. We have to work it out. I like the way you are talking, and you have
really gone through well. So we can deeply think about it, work it out, and then execute it. Very true. Basically, I was working with the various technology partners. So they are already in business of bringing the technology, because technology will be playing a very important role. And basically, nobody will be paid salary. Just as I was explaining, that business development person, the moment he will enter in the joint venture, he will get say 10,000 rupees, right? Mm-hmm. So if we could create the 10 ventures, in beginning, probably it might be difficult. But the people will appreciate that it is a great thing in their advantage, and all of their botheration is being taken care of by someone else, right? So they are getting benefit without any botheration at their end. They need not to really think of the seed, they need not to think about the sapling, they need not to think about the desi guy, they need not to think about the infrastructure. Everything will be automatically coming, and a heavy investment will be made and will be still. Throw the some different account, throw the different strategy. So the wealth will be flowing. You are buying wealth without having commensurate pains which are associated with the process. Because the pains are being taken care by the whole system. Because even for the workers, the CFB worker will be earning almost 48,000 rupees per month. And if there are four members in a family, then that say that family income will be somewhere around the 2 lakh rupees per month. And that is a very big purchasing power. And everyone can afford good housing. Why they should live in slum? Why along the rich people should have that good food and good fruits? Correct. Why even our workers should have it? Why they should travel on foot and should waste their energy? Very well, there will be buses. While they are working in the field, why they should not be the crutches to take care of their kids? At present, you will be seeing many young ladies, those who are workers, they are feeding their children in open because there is no associate facilities available. So there will be skill development, whosoever is needing that, right? And that will be absolutely need-based. So if I need to join, I impart you the training for the 3 days, it will be for 3 days. If I want to change your job profile, then we'll be giving the commensurate training maybe of the 7 days, of 10 days, or 15 days. No education of history, no education of other things. And whatever that payment they will be getting, there will be no monthly payment, there will be no daily payment. The moment you complete one work component, so you may be completing 10 work components. So that payment will be made 10 times in a day. Correct. And that each work component will be a motivational factor. Jab aapke account mein jo hai na, aapka jo hai na, mobile mein aap kahega click. And you say ki 1000 jo hai na, rupee has come to your account. So aapki khushi ka jo daira hoga na, wo idam bilkul pakda mein hai. Correct. Because this salary system is doing a lot of damage. ये हमको जो है हमारी एफिशिएंसी को खराब कर रहा है, हमको कामचोर बना रहा है, हमारी मक्कारी कर रही है. यदि आप ये सोचिए, यदि ब्यूरोक्रेसी में इफ यू विल गेट द योर पेमेंट ऑन द वर्क कंपोनेंट यू आर कंप्लीटिंग, हमारी एफिशिएंसी कितनी तेजी से बढ़ेगी. अभी जो डिसीजन मेकर हैं वो हर चीज को ब्लॉक करने में लगे रहते हैं. करेक्ट, डू यू एग्री? वो जो है ना, पांच जो है आपत्तियां लगा के 5 साल बाद उसी प्रोजेक्ट को, जो तब तक उसकी जो है कैपिटल कॉस्ट भी बढ़ गई, सब कुछ बढ़ गया, और हो सकता है और टेक्नोलॉजी भी ऑब्सोल्यूट हो गई, हो सकता है वो ऑब्सोल्यूट टेक्नोलॉजी के कारण आपने और डैमेज कर दिया. सो दे आर नॉट अकाउंटेबल एट द मोमेंट, बट यू प्रिज्यूम ए सिचुएशन, यू आर नॉट गेटिंग सैलरी इफ यू आर नॉट कंप्लीटिंग ए वर्क कंपोनेंट. योर इथोस विल चेंज. And here, while we are talking about the work component, we are talking of a modesty and humility component also. Correct. So the person will be assessing your humility, how you look like. आज आपके देखो अधिकांश लोगों के चेहरे पे हवाइयां उड़ी हुई हैं, उनके वेशभूषा खराब है, पैंट फटा पहनने को जो है ना लोग बाग कहते हैं कि फैशन है. They are devoid of creativity.
Correct. So there has to be a modesty and humility capturing index. And when you know that your humility is say 0.8, right? And if you get say 1,000 rupees, and it will be multiplied with your humility index. And you, instead of 1,000, you are getting 800, right? And there's a warning coming, you are getting 800, and आपकी जो कॉमन वेलफेयर फंड में 200 रुपए जुड़ गए हैं, एंड यू विल सी दैट यू हैव लॉस्ट डायरेक्ट मनी 200 रुपीज. इन द नेक्स्ट वर्क कंपोनेंट यू विल ट्राई टू इम्प्रूव योर मॉडेस्टी कंपोनेंट. सो देयर विल बी बिहेवियर मॉडिफिकेशन. एट प्रेजेंट देयर इज नोबडी टू डू द बिहेवियर मॉडिफिकेशन. होल सिस्टम इज डिवाइड ऑफ वैल्यू सिस्टम. So probably this component nobody has thought of. Correct. That how we should modify our value system. And value system is already getting deteriorated. आपने देखिए हम दुष्ट ने हर गांव में जो है ना पाउच पहुंचा दिए हैं. आई डोंट नो आपका कभी इंटरेक्शन कभी लेबर से हुआ है कि नहीं हुआ है. हमने पाउच में देखा है ये दुष्ट लोग जो है ना पाउच और लेकिन नमकीन फाकते हैं, खाना नहीं खाते हैं. इनकेपेबल ऑफ डूइंग एनी फिजिकल लेबर. और फ्री वी की अपन ने उनको लत लगा दी है तो जो है ना वो बहुत निकम्बे हो गए हैं. एंड जो जो अपन कह रहे हैं कि हमारी यूथ पॉपुलेशन है तो यूथ पॉपुलेशन को इंडिया डिवाइडिंग फोर्सेस ने बर्बाद कर दिया है. ना वो फिजिकली ठीक है, ना वो दिमाग से ठीक है, ना सोच से ठीक है, ना अपनी फितरतों से ठीक है. आप जो है ना चाहे फिल्मों में देख लीजिए, चाहे आप सीरियल्स में देख लीजिए, या आप सोशल मीडिया पे देख लीजिए, गंद परोसी जा रही है. आप एक अच्छी चीज होती है उसको फॉरवर्ड करने में आपका जो है ना जान निकल जाती है. आप एक फोटोग्राफिक चीज को देखो, खट से जो है ना 2 मिनट में जो है वो वायरल होती है. करेक्ट. सो देयर इज समथिंग टू डू विद द होल इकोसिस्टम. एंड इस इकोसिस्टम को हम भाषण दे के नहीं निकल सकते हैं. We have to come out with the technology. We have to come out with the strategy, and the behavior modification should not be by awareness. It should be subtle system which will be modifying your behavior. And if you are continuing with the same behavior for 21 days, it will become the part of your habit. It will become that part of your character. Then it will become a part of your tradition. Then it will become part of your culture. Now that kind of the behavior modification has to be attempted from the it has to come differently. कौन नेता सोच रहा है, कौन नेता सोच रहा है? हम लोग जो है जो थोड़ा बहुत ड्रामा करते हैं इन द नेम ऑफ के हम बला कर रहे हैं. हम जो है किसी को कुछ खाना खिला के फोटो खिंचवा रहे हैं. क्या हम उसको डिपेंडेंसी बढ़ा रहे हैं या उसको? अरे हम उसको खाना ना खिलाएं, हम उसको खाना खुद खाने के लिए और दूसरों को खिलाने के लिए सामर्थ्य पैदा करें. करेक्ट. सो बेसिकली जो हम कहते हैं सोशल सर्विस कर रहे हैं, यदि हम बारीकी से देखें वो हमारी सोशल सर्विस भी कुछ नेगेटिव सर्विस ही है. इट इज मोर ऑफ ए सेल्फ एनगराइजमेंट. अपने आप बड़ा साबित करने का एक तरीका है ये. हम जो है ना बड़ा बड़ा और छोटे सर्विस. आई डोंट डू दैट काइंड ऑफ सर्विस फीडिंग हंग्री पीपल बिकॉज आई एग्री अनलेस एंड अनटिल समबडी इज रियली हंग्री. It is okay at particular time, but regularly feeding without work will give them free food, free money, free clothes. I am saying कि if you want to give him the money, जहाँ वो है उस जगह को साफ ही उनसे करा लिया जाए. Correct. There should be some affiliated labor. उसको लगना चाहिए उसने फ्री में नहीं खाया है. उसको उसकी self esteem उसको कहे कि हमने कुछ किया है इसलिए हमें खाना मिला है. देखिए फ्री का खिलाने से आपने अपने आप को तो बड़ा कर दिया, उसको तो बहुत छोटा कर दिया ना. जी जी. मतलब ये इस डायमेंशन पे हम लोग ध्यान नहीं देते हैं. हम उसे अपने आप को बड़ा. यू आर स्पीकिंग. हेलो हेलो. हाँ हाँ वो फोन कट गया था एकदम से. हाँ हमने कहा मैंने जुड़. अच्छा मिस्टर अग्रवाल यू आर स्टिल ऑनलाइन? या ओके. सो व्हाट आई एम सेइंग कि हम जो बड़ा दानवीरता बताते हैं, आई रियली पिटी कि हम जो दानवीरता दिखा रहे हैं वो सच में दानवीरता है. और सीरियसली डिवाइज सम ग्रेटर सॉल्यूशन सो दैट देयर शुड बी सेल्फ रिस्पेक्ट फॉर देम.
करेक्ट करेक्ट हम उनको छोटा ना करें, हम उसको बिल्कुल मुफ्त का बिल्कुल खाना बनाने वाला, खाना खाने वाला ना बनाएं। ये जो फ्रीवी कल्चर जो है, ये दुष्ट नेताओं ने जो डाला है वो अपने वोट के लिए कर रहे हैं, और वो फ्रीवी भी उनका ठीक नहीं है, वो हमारे टैक्स का है। करेक्ट सो बेसिकली ये पूरा जो है, बेसिकली हमने तो पूरे सिस्टम को ही खराब कर दिया। अब ये बताइए कि जो नचाइए हैं जिनको आप हीरो कहते हैं, अरे वो तो ड्रामा कर रहे हैं। यू आर हैविंग द हीरो ऑन द ग्राउंड, जिंदा दिए उन हीरो को सेलिब्रिटी बनाइए, इन चोरों को जो कि खुद ड्रग लेते हैं, जो कि इलिसिट रिलेशन में है, जो कि जो है ना पोर्नोग्राफी को प्रमोट करते हैं, जो कि घटिया और गंदी जो है ना फिल्में बनाते हैं, जो गंदे सीरियल बनाते हैं, जो गंदी गंदे वेब सीरियल बनाते हैं, ये दे आर नॉट आइकॉन ऑफ योर सोसाइटी। इन नचाइयों को आप क्यों आइकॉन मान रहे हैं? करेक्ट इन नेताओं को आप क्यों आइकॉन मान रहे हैं जिनमें से 62% क्रिमिनल्स है? एंड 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 इट इज ए हाई टाइम दैट वी मस्ट से दैट कि मोदी जी 2024 अभी दूर है, 2021 से ही है, वातावरण बनाइए सो दैट स्ट्रॉन्ग मैसेज विल गो कि दे कैन नॉट सर्वाइव इफ दे आर नॉट मेकिंग दिस रूल्स। करेक्ट और यदि क्रिमिनल्स उन्हें अच्छे लगते हैं तो उनके फोटो जो है ना अपने पार्टी कार्यालय में लगाएं, उनके अगरबत्ती लगाएं, लेकिन उन्हें लॉ मेकर ना बने। जब तक इस भाषा में हम बात नहीं करेंगे, अदरवाइज अच्छा है आप उनको मालाएं पहनाने के लिए पहुंच रहे हो, उनके भाषण सुन रहे हो, अच्छी बात है, क्या प्रॉब्लम है? मिस्टर अग्रवाल जो है, आपको बातें कुछ ठीक लग रही है या आपको लग रहा है कि नो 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 यू आर टॉकिंग ऑनलाइन एंड आई रियली अप्रिशिएट योर वे ऑफ वर्किंग एंड थिंकिंग एंड इट इज रियली गॉन डीप. दिस इज व्हाट वन थिंग आई वाज लुकिंग फॉरवर्ड एंड यू हैव गिवन ऑलमोस्ट एवरीथिंग बट नाउ इट हैज टू बी सीन वर्क एंड एग्जीक्यूटेड You will, दिस if you will say, first of all, what I will say that you visit Crime Free Bharat YouTube channel and subscribe, number one, right? Rally behind it so that number should jump. It is hardly 5,000 rupees at the 5,000 subscriber. It should be immediately pushed to the few crores because that will boost morally. Right now you have 5,000 viewer, right? Only अच्छी चीजों को सुनने और सब्सक्राइब करने में लोगों के पेट में ज्यादा दर्द होता है। राइट सर, दैट्स ट्रू, दैट्स ट्रू. बट माय माय वे ऑफ थिंकिंग इज लाइक इट हैज टू बी रियली वर्कड आउट डीपली एंड आफ्टर वर्किंग आउट एवरीथिंग देन एग्जीक्यूशन पार्ट कम्स एंड देन बेसिकली इट हैज टू इट बी इज ऑल एग्जीक्यूटेड. इट इट इज शुड नॉट बी लेफ्ट आफ्टर वर्किंग आउट. बेसिकली व्हाट यू आर ट्राइंग टू डू, यू आर टेकिंग एवरीबडी अलोंग एंड डेवलपिंग ज्वाइंट वेंचरशिप विद देम, यू आर करेक्ट फिलिंग द गैप, यू आर क्रिएटिंग टेक्नोलॉजी, यू आर वर्किंग देम, यू आर मॉडिफाइंग देयर बिहेवियर्स एंड यू आर मॉडिफाइंग होल इकोसिस्टम। आपका जो है जो कंज्यूमर वो कितना बेनिफिट होगा कि उसे अमृत तुल्य चीजें मिलेंगी, वो भी 1.8 MSP से 2.7 MSP के बीच में। हाँ, विदेशियों को जरूर हम 10 MSP से 100 MSP के नीचे नीचे नहीं बेचेंगे। अमृत जो है ना ऐसे ऐसे जो है ना मिट्टी के मोल में नहीं बेचा जाता है। तो पहले भी जो है भारतीय इसे सोने के भाव बेचते रहे, हम दोबारा सोने के भाव बेचेंगे। यदि आपको अमृत खरीदना है तो खरीद लो, नहीं खरीदना है तो भाड़ में जाओ। एंड देयर विल बी लॉट ऑफ रिसर्च, नथिंग, नो इमोशनल थिंग्स। एंड हमारी रिसर्च को कोई छापेगा नहीं, इसलिए सीएफबी का मीडिया विंग भी होगा। हम जो भी कहेंगे जिस भाषा में ये समझते हैं उसकी बिल्कुल ऑथेंटिकेटेड रिसर्च करके वो रिसर्च हर हर महीने में छपेगी। एंड वो बड़े चतुर लोग हैं, उन्हें अपने लाभ की चीजें चाहे वो प्रटेंड करें समझ में नहीं आती, सबको समझ में आती है। यही कारण है कि आप विदेशों में देखिए, दे आर डूइंग मोर योगा, मोर एवरीथिंग, मोर रिलीजियसली देन व्हाट वी आर डूइंग। हमारे जो ये जो गुरु हैं, चाहे वो शो हो चाहे ये हो, दे आर मोर सक्सेसफुल ऑन द फॉरेन लैंड देन इन इंडियन लैंड। दे हैव क्रिएटेड मोर एसेट ओवर देयर।
than what they could do in India. Right? Many gurus they have done equally well in India and abroad too. Like in many they could not do in India, but they have done very well abroad. And everybody is doing abroad better because there's a lot of money. And if it is appealing, if it is logical, then there's acceptability. Okay. And we have to really modify the all bullshit of the say right kind of the privacy. Privacy should be respected, but must be captured. Privacy should not be there to commit crime. So your privacy will be protected, but everything will be captured. The moment you will be crossing Lakshman Rekha, jo capture kiya jayega, that will be used against you as an evidence. Abhi jo hai ye, we are not going to fall trap of the these foreign countries. Unki privacy wo unke paas na koi cheez hai, to unke liye privacy hi badi cheez hai. ना उनके पास कोई फैमिली जो है ना ट्रेडिशन है वो मतलब दे डोंट हैव एनीथिंग. कभी यहाँ रहते हैं कभी वहां रहते हैं, उनको उनके बच्चों को ही नहीं मालूम रहता है कि उनके पिताजी कौन है. सो इंडिया शुड जो है बेसिकली क्रिएट फर्दर जो है ना इन री एनफोर्स अवर कल्चरल बाउंड्री. वी आर इमिटेटिंग वर्ल्ड, वर्ल्ड शुड इमिटेट अस. दुनिया के पास हमें ऑफर करने के लिए कुछ है ही नहीं है. और जो भी उनके पास है जिसे उन्होंने अपने नाम से छापा है वो सब इंडिया का है, चाहे वो एलजेब्रा हो, चाहे ट्रिग्नोमेट्री हो, चाहे न्यूटन के सिद्धांत हो. एवरीथिंग वाज ऑलरेडी रिटन इन द वेदास. ऋषियों ने, ढेर सारे ऋषियों ने जो ये कह रहे हैं कि ये वहां से आया है और ये पाइथागोरस है, ये सब ऑलरेडी जो है ना इट वाज आर्यभट्ट ने अपनी ट्रिग्नोमेट्री में ये सब पहले ही लिख दिया. सो बेसिकली वी डू नॉट नो. और हम लोग जो पढ़े लिखे अपने आप को मानते हैं, हम सबसे बड़े बुद्धू हैं. ये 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 फैक्ट अपन को मानना पड़ेगा. ये बताइए, आपके सामने आपकी हिस्ट्री बदल दी गई और हम कैसे विद्वान हैं कि हमें यही नहीं मालूम कि हमारी हिस्ट्री बदल दी गई. संविधान में बिना कॉन्स्टिट्यूशनल प्रक्रिया के चीजें घुसेड़ दी गई. आपने जो है ना एक फॉरेन एक्सप्लाइटेटिव इंस्ट्रूमेंट तो जो है इनहेरिट किया ही है, एज इट इज अडॉप्ट किया है आपने उसको. और अंग्रेज जो नहीं कर पाए, अंग्रेजों ने तो अपनी सत्ता जो है ना जहां पे ब्रिटिश रूल स्टेट थी, जगह थी, वो उन टेरिटरीज में ही था. आपकी 700-800 जो है ना प्रिंसली स्टेट में अंग्रेजों के काले नियम नहीं चलते थे. तो हमने वो काले नियम जो है उन अंग्रेजों के जाने के बाद पूरे इंडिया में लागू कर दिए, क्योंकि हमने पूरे देश को इंटीग्रेट कर दिया. तो हमें जो है उस इंटीग्रेटेड देश में अच्छे कानून जो कि इंडिया के लिए बनाए जाने वाले थे वो बनाने चाहिए. जो ब्रिटिश साम्राज्य के समय बनाए गए आपके व्यापार को तोड़ने के लिए, आपके फार्मर्स को तोड़ने के लिए, आपकी शिक्षा को तोड़ने के लिए, आपके कल्चर को तोड़ने के लिए, आपकी चीजों को हड़पने के लिए, वो सेम रूल्स हाउ व्हाई दे शुड कंटिन्यू. इट शोज अवर बैंक्रप्सी. इतने सारे लॉ कॉलेज हैं, इतने सारे कॉलेज हैं, उनमें जो है ना एक एक एक्ट बांट दीजिए कि उनको जो है ना उसको जो है फिर से जो है रिमॉडिफाई करना है, रीडिफाइन करना है, सो दैट इट शुड बिकम ट्रूली इंडियन इन इट्स यूथोस, इंडियन फॉर द फॉर इंडिया. And it should not be bureaucracy centric. ये कौन सोचेगा? आपके नेताओं में क्या इतना ज्ञान है? कहाँ से ज्ञान होगा सर? नेताओं में ज्ञान कहाँ से होगा सर? उन्होंने तो कोई इस तरह से ज्ञान उनको लेने की जरूरत क्या है? हाँ सही बात है. जब बिना ज्ञान के अपने उनको पूछने के लिए आप तैयार खड़े हुए हैं, जब वो बिना ज्ञान के जो है ना मर्डर रेप और सब करके जो है ना आपकी हीरो बने हुए हैं, आप उनके पैर छू रहे हैं, वो आप अत्याचार कर रहे हैं, बदमाशियां कर रहे हैं, तो उन्हें क्या जरूरत है? आप ठीक कह रहे हैं. करेक्ट करेक्ट. अभी सर आज जो है सत्यपाल मलिक ने जो है कमेंट किया है कि जो है जो आशीष मिश्रा टेनी है उनको इस्तीफा दे देना चाहिए या केंद्र सरकार को हटाना चाहिए.
ये आशीष मिश्रा कौन है, इन्होंने क्या कर दिया भाई? मैं आजकल न्यूज़पेपर नहीं पढ़ता हूँ। अच्छा, ये जो अभी लखीमपुर खीरी में जो हुआ था ना, वो किसान वाला मर्डर, 4 लोगों को जो गाड़ी से दबाया गया था, तो आशीष मिश्रा जो है वो गृह राज्य मंत्री हैं, हाँ, उनको उनका बिल्कुल, लड़का है। उनको इतनी देर से क्यों करना चाहिए था? उनको तो बहुत पहले कर देना चाहिए था, मिल जाएगा। हाँ, लेकिन किया नहीं ना, जबकि सत्यपाल मलिक बोल रहे हैं, वो मेरठ मेघालय के राज्यपाल है। हम ये कह रहे हैं, ये जी पब्लिक को बोलना चाहिए कि भाई साहब आपने रिजाइन नहीं किया, जितनी देर आप रिजाइन करने में करेंगे उतनी देर हम आपकी पार्टी को दबो देंगे। बिल्कुल बोलना चाहिए। और और हमको एक और प्रोटेस्ट करना चाहिए, अकेला जो एक तो क्रिमिनल्स के अकेले नहीं, हमको एक ये भी करना चाहिए कि जो नोटा है, नोटा शुड बी ट्रीटेड एज एन पॉलिटिकल आइडेंटिटी। और यदि नोटा जीतता है तो जो भी और दूसरे कॉन्टेंडर हैं, दे शुड बी डिवाइड इन फ्रॉम कॉन्टेस्टिंग फॉर नेक्स्ट 15 ईयर्स। 3 आगे के जी चुनाव में वो इनएलिजिबल हो जाना चाहिए। जो नोटा से हारेगा वो तो उसको तो आने वाले 3 चुनाव में मिनिमम जो है ना, ये दे विल द पर्सन शुड नॉट बी इलिजिबल। ये नियम कानून में परिवर्तन क्यों लाएंगे? इनको मालूम है कि आप नोटा को भी दे दोगे तो हम जो है ना और कम वोटों से जीत जाएंगे। हम तो बेसर में, हमारे कौन सा जो है ना फर्क पड़ता है इससे? हमें फूल मालाएं तो फिर उतने ही मिलेंगी ना। जी जी देखो, आपके लिए सोचने के लिए कोई खाली नहीं बैठा है, ना भाजपा ना कोई दूसरी पार्टी। सभी को चोर चाहिए, क्रिमिनल चाहिए। एवरीबडी इज वेलकमिंग क्रिमिनल्स। आप ये बताइए, जो बड़े बड़े मंच पे ना रोज लोग जो है ना यहाँ से वहां एमएलए और ये सब लोग जो ना एक पार्टी से दूसरी पार्टी में ज्वाइन कर रहे हैं, इनकी राजनीतिक सोच क्या है? किस सोच से जा रहे हैं? ये अपने लाभ के लिए जा रहे हैं क्या? सिर्फ इनका मकसद है सत्ता शासन करना बस। तो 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 जो है, सभी पॉलिटिकल पार्टी एन कैन प्रकार सत्ता में काबिज होना चाहती हैं। इस ध्येय को हम क्यों टॉलरेट करें? हम क्यों टॉलरेट करें? तो उसका उसका तरीका यही है कि आज हमें रजिस्टर करना पड़ेगा। वी कैन नॉट वेट फॉर 2024। आज यदि हम कहें कि हमें ये चीज चाहिए, नंबर 1, नोटा को एक आइडेंटिटी दो, नोटा से कोई हारेगा तो 15 साल तक बाकी जितने भी जो कैंडिडेट्स हैं वो जो है उनको टिकट उनकी जब्त हो जाएगी, उनको जो है अगले 3 इलेक्शन को जो है ना कॉन्टेस्ट करने का पावर नहीं रहेगा। दूसरा, क्रिमिनल्स शुड नॉट बी एलिजिबल फॉर इलेक्शन। जी और जो है उनको वो बहुत अच्छे लगते हैं। तो वैसे तो क्राइम फ्री भारत का कहना है कि 15 दिन में ही हम न्याय करा देंगे। तो आप वो क्राइम फ्री भारत को कितना अडॉप्ट करते हैं, कितना अडॉप्ट नहीं करते हैं, तो उस दिन का क्राइम फ्री भारत इंतजार करें जब जो ना लॉ मेकर की थिंकिंग जो है ना क्राइम फ्री भारत से मैच करती हो। अभी सर यू ललित जो है वो चीफ जस्टिस हैं वहाँ, मतलब वो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, उन्होंने जो है ऑल इंडिया जो है गांव गांव लोगों को कानूनी सहायता प्राप्त करने के लिए कोई सिस्टम लागू कर रहे हैं हम ये ऑनलाइन। कह रहे हैं कि जी पहली जरूरत ये है कि जो विटनेस आपकी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति है, सबसे पहले तो उसे सम्मान दो। जो जी समन्स वारंट हाजिर हो वाले हैं वो सब बंद होना चाहिए। आप जो है 10 बार वो जा रहा है, आपके 10 लोग जो है वो एक्सटेंशन ले ले रहे हैं, एडजॉइनमेंट ले ले रहे हैं, और वो एक बार नहीं पहुंचता है तो उसका वारंट जारी कर देते हैं और उसमें लिखा होता है कि इनको गिरफ्तार करके हाजिर किया जाए। तो ये अभी भी वो अंग्रेजों का शासन चलेगा, नंबर 1। नंबर 2, टेक्नोलॉजी अब बदल गई है। जब हम कह रहे हैं कि बिना थाने जाए आपकी एफआईआर दर्ज हो, तो उसी तर्ज जी पर मेकिंग यूज ऑफ द वर्चुअल कोर्ट, जिसको हमने दिया है नाम क्राइम फ्री भारत में डिस्ट्रीब्यूटेड जी वीडियो बेस्ड ट्रायल सिस्टम, जी जिसमें हम कह रहे हैं कि वी विल बी एज ए वॉच डॉग। यदि हमको लगेगा कि प्रोसिक्यूशन और डिफेंस लॉयर अपनी बात ठीक ढंग से नहीं कह रहा है,
तो क्राइम फ्री भारत जो है ना बिल्कुल जम पे ना जे कहते हैं क्या इंटरलोक्यूटर कि हमें भी कुछ कहना है जी एंड 24 घंटे जो है नाउ सो मेनी चैनल्स एंड टेक्नोलॉजी फिजिबिलिटी इज देयर, हमारा ट्रायल 24 घंटे क्यों नहीं होना चाहिए? हमें हमें जो है 15 दिन में हमारा ट्रायल खत्म हो के जजमेंट क्यों नहीं हो जाना चाहिए? 7 डेज में बिल्कुल हमारा जो है पुलिसिंग का वो क्यों नहीं हो जाना चाहिए? ट्रायल कंप्लीट, डिविडेंस आपके कैप्चरिंग नहीं हो पा रहे हैं, उनको कैप्चरिंग करने के लिए पब्लिक को सीसीटीवी और आईओटी डिवाइसेस लगाने का वो दिया जाए और दे शुड गेट ए रेवेन्यू स्ट्रीम दैट विल जनरेट लॉट ऑफ जी रेवेन्यू फॉर गवर्नमेंट ऑल्सो, हम टैक्सेशन को भी कम कर पाएंगे। जी तो ये टैक्सेशन इसलिए थोड़ी करते, टैक्सेशन तो बढ़ाते हैं जिससे कि आपकी पीठ रीढ़ की हड्डी टूटे, जिससे आप जो है ना टैक्स की चोरी करें और आपको वो चोर कहें। अरे भाई टैक्स को जो है ना 5% नोशनल कर दीजिए, यू विल अर्न मोर मनी देन व्हाट यू आर गेटिंग, लेट देयर बी ए ट्रांजेक्शन टैक्स। चारों तरफ से सर मिलाकर के मुझे तो लगता है कि व्यक्ति के ऊपर लगभग जो जिनकी इनकम 50 लाख या करोड़ के ऊपर है उन्हें तो लगभग 50% टैक्स देना पड़ता है। आप टैक्स छोड़िए, उस टैक्स का यूज क्या करते हैं? फ्री भी बांटने में, उस टैक्स में जो स्कीम बनती है उसमें से 50-60% पैसा खप जाता है, इनके जी पिताजी का है, नहीं गंदरबल क्यों हो रही इनके है? देश का सिस्टम वाकई में बिगड़ चुका है सर। नहीं ये और बिगड़ चुका नहीं है, आपने बिगड़ा हुआ सिस्टम ही अडॉप्ट किया है, उसमें करेला और नीम चढ़ा हो गया। कैन कैन दिस बी अचीव्ड विदाउट चेंजिंग द गवर्नमेंट? यदि आप गवर्नमेंट को ब्लैकमेल कर पाओ कि यदि ये नहीं करोगे तो मैं तुमको नहीं आने दूंगा सत्ता में, तो देखिए हर कोई सत्ता में रहना चाहता है, तो दे विल टो योर जी टैंक्स यदि आप उनको विवश कर सके तो, अदरवाइज दे आर हैविंग एक्सपर्टाइज टू डिवाइड एंड वो आपको जो लास्ट है किसी ना मूवी किसी यार। धार्मिक मुद्दे पे किसी ना किसी दूसरे मुद्दे पे चूतिया बना के वो आपको बेट भी वोट भी का वोट देंगे और आपको फूल माला भी गिरवा लेंगे और आपका जो है ना आपकी ऐसी गम तैसी भी करेंगे। तो सॉल्यूशन तो नहीं निकला ना फिर? सॉल्यूशन निकल रहा है ना कि आप उनको जो है ना मजबूर करिए और उनसे कहिए यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो वाई वाई द क्राइम फ्री भारत जो है ना कैंप पे इतना सारा सब काम कर रही है तो तपस्वियों को खोज के जो है ना उनको खड़ा भी कर दे। नहीं सर जब सर आपने जो है ना इतने पूरे इकोसिस्टम को ज्वाइंट वेंचर बना के और टेक्नोलॉजी से लेके हर चीज आप कर रहे हो तो इन बिजुकों के सहारे क्यों हैं आप? आपको 500 जो है ना विभिन्न फील्ड के तपस्वी लोग नहीं है जिन्होंने लाइफ डेडिकेट करके रखी है? वाई दे शुड नॉट बी योर मिनिस्टर? वाई दे शुड नॉट बी योर रिप्रेजेंटेटिव? इन चोरों को जिसमें 42% क्रिमिनल्स, इनमें क्या ऐसे मोती लगे हुए हैं कि इनको ही जिताना जरूरी है? आप सर बताइए। हाँ सर कंट्री डेवलपमेंट में सबसे बड़ा आईएएस और पीसीएस का हाथ है देखो यार वर्तमान में। तुम क्या डेवलपमेंट की बात कर रहे हो, दे आर द पार्ट ऑफ द जो है ना एक्सप्लॉइटर, उन्होंने और जो है ना नेताओं ने और जो है ना ब्यूरोक्रेसी ने मिलके आपको लूटने के और पुख्ता इंतजाम कर लिए हैं और जो लूटने में ज्यादा सहायता करे उसका टेनोर बढ़ाने के लिए जो है ना रोज ऑर्डिनेंस जारी हो रहे हैं। आप यदि सजग हैं समर्थ हैं तो उनको पढ़ रहे होंगे आप। जी सो देखिए आप इम्पोर्टेंट नहीं है, जो 360 डिग्री एवेल्युएशन और एम्पलमेंट इट इज ऑल पॉलिटिकली ड्रिवन पीपल स्ट्रेटेजीज, जो हार्ड वर्किंग एंड जो टफ ऑफिसर हैं उनको कैसे साइडलाइन किया जाए और अपने जो है ना चहेते और पपेट्स को कैसे आगे बढ़ाया जाए, ये जो है ना बहुत स्मार्ट स्ट्रेटेजी डेवलप करती जा रही है जिनको लोग बाग समझ नहीं पा रहे हैं। जी इस समय जो है ये सभी काम एक साथ करने की जरूरत है बिल्कुल राइट सर। अभी आपने पॉइंट की बात कही सर। और साइमल्टेनियसली उसके साथ ही साथ हमें ये भी कहना है कि वी विल मेक दिस कंट्री हेल्थी एंड वेल्दी इन स्पाइट ऑफ दिस पॉलिटिशियंस एंड दिस सिस्टम। इसमें इसमें एक स्लोगन ऐड ना करें हम कि
सत्ता परिवर्तन से ही व्यवस्था परिवर्तित होगी। तो आप उनका इम्पोर्टेंस बढ़ा रहे हो और आप जो है साइमल्टेनियसली देखिए, दुष्ट केजरीवाल जो आया उसने कहा कि लोकपाल, अन्ना जी को मूर्ख बना के कहा कि लोकपाल आ जाएगा तो जो है ना देश का भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा। लोकपाल का एक्ट आए हुए कितने साल हो गए हैं, लोकपाल महोजी को महोदय को विराजित होते हुए बहुत साल हो गए हैं। मिस्टर अग्रवाल, डू यू नो हु इज योर लोकपाल, लोकपाल ऑफ द कंट्री, जानते हैं आप उनका नाम? लोकपाल की जरूरत इनको है नहीं ना। अरे आप क्वेश्चन को अवॉइड मत करिए, आई वांट टू टेस्ट योर जनरल नॉलेज, यू नो हु इज द लोकपाल ऑफ कंट्री। यू मीन टू से इन्होंने लगा दिया है? अरे 5-6 साल से है वो, 5-6 साल। हाँ जी जी, आपके लोकपाल जी विराजित हैं जिन्होंने अपना नाम इतना गोपनीय रखा हुआ है। बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, नाम उन्होंने गोपनीय रखा हुआ, हमें तो पता नहीं, मैं अभी आपको बताऊंगा आधे घंटे में। अभी 2 मिनट में आप सर्च कर लो गूगल से, नाम निकल आएगा, ही इज एन आईएएस ऑफिसर। गूगल करना पड़ेगा ना फिर, गूगल करना पड़ेगा ना। गूगल करने में कितनी देर लगती है क्या? अभी कुछ साल पहले, अभी एक मिनट होल्ड करो, अगर गूगल करना ही है तो कर ही लेते हैं। मैं अभी आपको बताऊं, लोकपाल ऑफ इंडिया अभी आ जाता है, 1 सेकंड में। रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज पिंकी चंद्रा घोष इज अपॉइंटेड एज द फर्स्ट लोकपाल ऑफ इंडिया बाय कमेटी कंसिस्टिंग ऑफ द प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रंजन गोगोई एंड लोकसभा स्पीकर सुमित्रा महाजन ऑन 23rd March 2019, वेयर एज द मेंबर्स आर अपॉइंटेड विथ इफेक्ट फ्रॉम द 23rd March 2019. भाई साहब एक्ट तो आए हुए, एक्ट तो जो है वो कांग्रेस के सत्ता में ही आ गया था। हाँ वो आ गया था, करेक्ट। तो पहले तो जो सवाल ये उठता है कि 2014 से 2019 तक लोकपाल को विराजित क्यों नहीं किया गया, और जो लोकपाल महोदय विराजित हो गए हैं उन्होंने जो है ना क्या उखाड़ा, और मुझे तो कोई परिवर्तन दिख नहीं रहा है 2 साल में। करेक्ट, 2-2.5 साल में कुछ परिवर्तन दिख रहा है क्या? नथिंग, लोगों को नाम भी नहीं मालूम है। करेक्ट, इसका मतलब है कि वी आर फ्रॉड पीपल, हम मुद्दे निकालते हैं जिससे जनता को दर्द हो रहा है, जनता का हम सॉफ्ट कॉर्नर ले लेते हैं और फिर केजरीवाल जैसे दुष्ट लोग अपने आप को स्थापित कर लेते हैं। वो जो है ना वही गेम खेलते हैं, वही फ्री भी बांटते हैं, उनको दुष्टता करते हुए और डिस्क्रिमिनेट करते हुए शर्म नहीं आती है कि वो एक मुस्लिम के यहाँ जाते हैं, 1 करोड़ की चेक दे के आते हैं उसके घर में, भैया हिंदुओं ने तेरा क्या बिगाड़ा है, उनको भी 50 लाख की दे दे यार कम से कम। ये तो दुष्टता है। कितना अच्छा है, ये तो दुष्टता है। नहीं तो इस दुष्टता को दुष्टता जब नहीं कहेंगे, किस गवर्नमेंट को अच्छा कहेंगे हम? करेक्ट, ये हमें नहीं समझ। करेक्ट करेक्ट, यू आर नाउ यू आर कमिंग टू द पॉइंट। अगर हम आपसे यही पॉइंट डिफाई कर रहे हैं, हमारा पॉइंट यही, हमारा पॉइंट यही कहना है कि दूध को छला, दूध का जला छाछ को फूक फूक के पीता है, इन दुष्टों ने इतना झूठ बोला है, इतना वो सब किया है, वो किस पे विश्वास करे? Why somebody should believe मैथिली शरण को? उन्होंने हमारी जर्नी कठिन कर दी। ये बात तो सही है कि हमारी जर्नी कठिन कर दी, उन्होंने आपकी विश्वसनीयता से कपे कुठारा घात किया है। हर कोई गरीबी हटाओ साला इतने समय से कर रहे हैं, आपने गरीबी हटाने के लिए क्या किया? करेक्ट, एक्सप्लॉयटेटिव सिस्टम से आप किसी की गरीबी नहीं हटा सकते, बिकॉज सिस्टम इज नॉट डिजाइन। जो सिस्टम जो है ना क्वेरी करके और उसकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, जो सिस्टम ये करता है कि आपने कितना खर्च किया, हाउ मीनिंगफुली इट हैज बीन डन, एंड उससे कितना वैल्यू एडिशन हुआ और उससे कितनी एसेट जनरेशन हुई और उससे उस रिटर्न और सोसाइटी में क्या बेनिफिट आया, इसका कोई किसी से लेना देना नहीं। व्हाट काइंड ऑफ द सिस्टम वी हैव क्रिएटेड? बजट यूटिलाइज कर लिया है, उसके लिए उसको एक अप्रिसिएशन लेटर भी मिल सकता है। बजट कैसे यूटिलाइज किया,
ये कोई नहीं पूछने के लिए तैयार है. व्हाट काइंड ऑफ द वैल्यू एडिशन हैज बीन डन, वेदर इट हैज बीन डन प्रॉपरली. कैसा सिस्टम हमने डिजाइन किया जहां 50% जो है ना प्रोफरेज वैसे ही हो जाता है. और राजीव गांधी का तो कहना था कि 85% जो है ना पाइपलाइन खा जाती है. ये अच्छी पाइपलाइन है तो पाइपलाइन बदल दो ना. हंसना और गाल फुलाना नहीं होगा एक साथ. अभी एक जो आपके यहाँ मेरे ख्याल से कौन सी खैर में गिरा था, बिहार में,